ये है एक बुगाटी शेरॉन स्पोर्ट। बुगाटी ने जो है सोचा कि हम क्यों ना दुनिया की सबसे तेज़ गाड़ी बनाए। तेज़ से मतलब दो तरह से तेज़, एक तो टॉप स्पीड और एक उसकी पिक यानी एक्सेलरेशन। तो इस गाड़ी की टॉप स्पीड है 420 किलोमीटर फी घंटा और ये खड़े खड़े जो है 100 किलोमीटर जाती है सिर्फ 2.5 सेकंड में। 2.5 सेकंड की रफ्तार में 2.5 सेकंड में 100 पहुँचने का मतलब है कि ये सुपर बाइक जितनी तेज़ है। तो उसके बाद फिर बुगाटी ने सोचा क्यों ना हम एक शेरॉन स्पोर्ट बनाए, कि हम एक स्पोर्ट मॉडल बनाए उसका। तो इंजन सेम है, इसमें हॉर्स पावर का कोई इंक्रीज़ नहीं है, लुक्स में भी कोई डिफरेंस नहीं है, सिवाय ये कि जो फ्रंट ग्रिल है उसमें एक 16 नंबर आपको नज़र आएगा लिखा हुआ। 16 नंबर क्यों है? क्योंकि इस गाड़ी के अंदर 16 सिलेंडर्स हैं और इस गाड़ी में जो इंजन है वो है एक 8000 सीसी का इंजन, 4 टर्बो चार्जर्स हैं और टोटल 1500 हॉर्स पावर आती है। तो ये दुनिया की सबसे पावरफुल गाड़ियों में से है। ठीक है, तो स्पोर्ट क्यों है ये? स्पोर्ट इसलिए है कि बुगाटी ने इस गाड़ी को लिया, इसके अंदर वज़न कम किया शेरॉन से, थोड़ा सा फ़र्क है, तकरीबन 18-20 किलो का फ़र्क होगा। और सस्पेंशन का चेंज किया, इसका स्टीयरिंग चेंज किया ताकि और मज़बूत हो जाए और हार्ड हो जाए और रिस्पॉन्सिव हो जाए, और फिर इसको बनाया शेरॉन स्पोर्ट। तो ये एक सेपरेट मॉडल नहीं है, ये शेरॉन के ही मॉडल का हिस्सा है और दुनिया में सिर्फ 500 शेरॉन बनेंगी, सिर्फ और सिर्फ। अच्छा, अब यहाँ पे एक और शेरॉन है नहीं मेरे पास कि मैं उससे कंपेयर करूँ। मेरे पास एक और शेरॉन स्पोर्ट है, ये एक बहुत ही लिमिटेड एडिशन मॉडल है, इसमें सिर्फ 20 बनी है दुनिया में। इसका नाम है शेरॉन स्पोर्ट 110 आंस। उसका क्या मतलब है मैं आपको बताता हूँ। बुगाटी को असल में बने हुए 110 साल हो गए हैं। तो आंस फ्रेंच में जहाँ से बुगाटी है उसमें साल को कहते हैं, तो 110 साल बुगाटी को हो गए। उसी खुशी में ये लिमिटेड एडिशन मॉडल बनाया था उन्होंने, जो कि मैट कार्बन फाइबर ग्रे कलर में है। जब आप करीब से देखें तो आपको कार्बन फाइबर का लुक नज़र आएगा, मगर ये लुक सिर्फ फ्रंट में आएगा नज़र आपको। और जो रूफ़ और सब है वो मैट फिनिश है, वो मैट ग्रे, पूरा पिलर से लेकर रूफ तक पीछे का हिस्सा पूरा मैट फिनिश है। तो ये गाड़ी जो है ग्रे वाली, ये है 17.5 मिलियन दिरहम की। ये वाली इसकी प्राइस अभी मुझे डिस्क्लोज़ नहीं की गई है, तो इस शेरॉन से नॉर्मली ज़्यादा ही होगी। शेरॉन होती है तकरीबन 12 से 13 मिलियन तक की, इससे थोड़ा सा ज़्यादा महंगी है। अब फ़र्क क्या है दोनों शेरॉन्स में? एक तो ये कि ज़्यादा हल्की है, ये ज़्यादा परफॉर्मेंस बेस्ड है, और ये कि ये जो है ट्रैक्स में भी तेज़ है। अगर आप रेस ट्रैक पर चलाएँगे दोनों गाड़ियों को तो ये गाड़ी जो है शेरॉन को हरा देगी। शेरॉन स्पोर्ट का लोगो आपको यहाँ नीचे नज़र आएगा पैरों के पास, और इस गाड़ी में विंग के नीचे, उससे आपको पता चलता है ये शेरॉन स्पोर्ट है। और हाँ, ग्रिल पे जो 16 लिखा है उससे भी। तो अगर इस शेरॉन की वीडियो देखनी है तो वो मैंने बहुत डिटेल में बनाई है, वो मेरे चैनल पे ज़रूर जाकर देखिएगा। इसके अलावा यहाँ पे मेरे पास लाफरारी है, 2 P1s हैं, एक सेना है, दर्जनों लैम्बोर्गिनीज़ हैं और कुछ 918 स्पाइडर्स भी हैं, और पीछे मैक्लारेन 720S भी हैं, और पता कितनी पोर्शेस हैं। तो यहाँ VIP मोटर्स पे मैं आया हूँ। नई वाली हुराकन ईवो भी है, परफॉर्मेंटे भी है, अवेंटाडोर्स भी हैं, और वो येलो कलर की SVJ भी है। तो बहुत सारी गाड़ियाँ यहाँ पे, सबकी मैंने वीडियोस बनाई अलग अलग, तो मेरे चैनल पर ज़रूर जाकर देखिएगा। यहाँ पे आपको एक वांटेज ज़काटो मिल जाएगी। ये भी एक बुगाटी वेरॉन है, तो यहाँ पे शोरूम में 3 बुगाटीज़ हैं। ये 2012 जिनेवा मोटर शो में लॉन्च हुई थी और वही गाड़ी है, ये जिनेवा से ही आई है। तो एक नज़र ज़रूर देखिएगा मेरे चैनल पे, आपको बहुत सारी गाड़ियाँ नज़र आएंगी।